एक्टिवा 4G अभी इस गाड़ी को मैं सर्विसिंग कर रहा हूँ। सर्विसिंग के लिए सारा चीज मैंने खोल के रखा हुआ है। अभी इस गाड़ी में जो मेजर प्रॉब्लम है ना वो है इसका सेल्फ को लेके, यानी सेल्फ मारती है जो है ना नीचे से कुछ आवाज आता है। वो आवाज क्या है अभी मैं आपको सुनाता हूँ और उसका सोल्यूशन क्या है वो भी बताता हूँ। ये देखो अभी मैं सेल्फ ले रहा हूँ, सेल्फ लिया, गाड़ी स्टार्ट हो गई, उसके बाद जो है ना ऐसा रिटर्निंग में ऐसा थोड़ा आवाज आ रहा है। ये देखो सो दोस्तों देख सकते हैं आप, अभी मैंने इसको खोल दिया है। तो जैसा हमारा जो सेल्फ है ना, जैसा ये जो सेल्फ का बेंडिक्स है, ये सेल्फ को काम करवा रहे हैं। काम कराने के बाद जो है इसको रिटर्न छोड़ नहीं पा रहा है। जैसा इसको जितना जल्दी में इसको छोड़ के ऐसा पीछे जाना चाहिए, ये पीछे नहीं जा पा रहा है। इसमें अगर हम लोग थोड़ा सा सिर्फ ग्रीसिंग कर देंगे ना, ये देखो इसका पूरा दाग पड़ा हुआ है, यानी ये पूरी तरह से सूखा हुआ है, इस पे जरा सा भी ग्रीस नहीं है। दोस्तों अभी आप देख सकते हो इसको मैंने पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया है। ये देखो चाबी अभी मैं ऑन कर रहा हूँ, इधर से बटन दबा रहा हूँ, यहाँ आवाज सुनो आप देख सकते हो ये जो आवाज है ना ये पूरी तरह से खत्म हो चुका है। एक बार और सुनाता हूँ आपको। ये देखो सेल्फ लिया, फिर ये देखो ये जरा सा भी आवाज नहीं आ रहा है। तो अगर आपकी गाड़ी में इस तरह की आवाज आ रही है तो आप इस तरह से उसको खत्म कर सकते हो।